जय श्री राम। ये हमारे पास आज 32 इंच का सैमसंग का एलईडी टीवी है। प्रॉब्लम इसमें ये है कि इसके साउंड वगैरह सब कुछ आ रहे हैं, लेकिन डिस्प्ले लाइट नहीं आ रही है। कस्टमर का ही कहना है। और इसका मॉडल नंबर वगैरह मैं पीछे आपको बताऊंगा। फ़िलहाल मॉडल नंबर आपको यहाँ भी लिखी हुई दिखी जाती है ये 32FH आपका 4003RMXL 2017 की ये सीरीज़ बनी हुई है और ये अभी तक रनिंग में था, लेकिन ये आज जाकर के ख़राब हुई है, जो कि हमारे पास आई है कंप्लेन में कि इसका ऑडियो चल रहा है लेकिन वीडियो इसकी डेड हो चुकी है। चलिए देते हैं इसमें सप्लाई और आपको भी दिखाने का प्रयास करते हैं कि एक सैमसंग से सप्लाई देने के बाद जैसे लाइट आ गई है। और सैमसंग में एक खास होता है, जब आपकी डिस्प्ले चालू होगी तो एक टीवी के अंदर से आवाज़ें आती है। तो आवाज़ वगैरह आ चुकी है। हम अभी साइड से देख पा रहे हैं कि इसकी डिस्प्ले ऑन हो चुका है, यानी कि डिस्प्ले पे लाइट नहीं आ रही है, बल्कि डिस्प्ले की ग्राफिक्स वगैरह सब कुछ चालू है। प्रॉब्लम इसका बैक लाइट का है। चलिए मैं आपको थोड़े से पहले इसका ऑडियो सुना देना चाहता हूं, जो कि टीवी से एक आवाज़ आती है साउंड देने के बाद, वो आपको सुनाने का प्रयास करते हैं। जैसे अभी मैंने स्पीकर के पास लगाया और इसमें दिया सप्लाई, तो जो अभी आपने सुना ये सैमसंग की टीवी का आवाज़ होता है। तो मैंने इसको अब पावर से रिलीज़ किया और इसको हम अब पलट के, मतलब पीछे के साइड से इसकी जो भी प्रॉब्लम होती है ना, पीछे के साइड से। और एक चीज़ ये, इसका जो भी आप काम करें, जो सावधानीपूर्वक काम करें, क्योंकि डिस्प्ले की काम बहुत ही नाजुक होती है। वो आपका 32 इंच हो या आपका 21 इंच हो, कोई भी टीवी हो, जो भी काम करना है सावधानी रूप से काम करना है। चलिए इसको ओपन करने के लिए यहाँ से साइड में जितने भी नट लगी रहती है, सारे नट को हमने ओपन कर लिया हुआ है। ओपन करने के बाद ये आपकी बॉक्स खुल जाती है। और बॉक्स खुलने के बाद इसमें आपको देखने को मिलते हैं, आजकल की जितनी भी टीवी आ रही है उसमें आपको एक चीज़ देखने को मिल रही है, इसका ये पावर सप्लाई है, इसका मदरबोर्ड है। तो इसका जो बैक लाइट का सिस्टम है आपका यहाँ से कनेक्टेड किया हुआ है, ऐसे यहाँ से कनेक्टेड किया हुआ है, यानी कि पावर सप्लाई से। स्विच आपको मदरबोर्ड से आती है, लेकिन आपकी बैक लाइट पावर सप्लाई से जलते हैं। तो यहाँ तक आपने समझ लिया है। अब आपको क्या करना है, आपको इसमें कोई भी मतलब छेड़छाड़ नहीं करनी है। ओनली वन आपको क्या खोलने हैं कि इसका आपका सर्वप्रथम ये टिकॉन बोर्ड की जो सप्लाई होती है, इसको आपको रिलीज़ कर लेना होगा। यानी कि इसकी टिकॉन बोर्ड की जो वायर होती है, LVDS वायर, इसको आपको खोल लेना होगा, पैनल वायर। जैसे ये पैनल वायर हमारी खुल गई। अब देखो इसमें आप देखोगे तो यहाँ से एक फ्रेम बनाई गई है ऐसे। ओनली वन हमको इस फ्रेम को रिलीज़ करना है, क्योंकि इस फ्रेम को हम रिलीज़ करेंगे तो फिर आप आसानी से, हमारी डिस्प्ले के पास कोई भी टॉर्चर नहीं होगा। और ये फ्रेम जब रिलीज़ होगा तो फिर आसानी से हमारी बैक लाइट ओपन हो जाएगी। चलिए इसके साइड से स्टील के जो भी इसके फ्रेम लगे हैं, ये वाली फ्रेम, इसको हम आसानी से रिलीज़ कर लेंगे, जिससे हमारी डिस्प्ले सेफली नीचे बैठ जाएगी। और एक चीज़ ये है कि अभी से मैं बता रहा हूँ कि प्लीज़ मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि बहुत ही मेहनत होती है आपके लिए अच्छे ऐसे कंटेंट ढूंढ के लाने में, कि अगर आपके भी एलईडी टीवी के पास इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। इसकी बैक लाइट की प्रॉब्लम है, जो कि काफ़ी रिस्कफुली काम होती है। कैसे काम किया जाता है, बहुत ही केयरफुली काम किया जाता है इसका। अगर थोड़ा सा भी अनबैलेंस आप कर देते हो तो फिर आपकी डिस्प्ले भी जा सकती है। तो इस चीज़ को ज़रूर नोटिस करना। हम कोई भी इसका मदरबोर्ड वगैरह नहीं खोलने वाले हैं। ओनली वन आपका इसका, हम यहाँ से सेंसर को भी ऊपर ले लेते हैं, सेंसर वाली वायर को भी ऊपर ले लेते हैं। अब हम इसको धीरे धीरे से एक टूज़र के सहारे इसको हम रिलीज़ करना ओपन करेंगे। और आपको जो भी टूज़र होगा ना, ये आपको ऊपर काम करना है। ज़्यादा नीचे डिप करोगे तो फिर आपकी डिस्प्ले की कोर नीचे रहती है, आपकी डिस्प्ले की कोर टच करेगी, आपकी डिस्प्ले फूट जाएगी। तो भाई अगर जो कोई सबसे टॉप काम होता है ना, वो आपका डिस्प्ले ओपन करना होता है। क्योंकि जब डिस्प्ले ओपन की जाती है तो भाई कलेजे पे हाथ रहती है कि हो सकता है आपकी टूज़र अगर गलती से भी किसी भी नोक को टच कर लिया तो फिर आपकी डिस्प्ले भी जा सकती है। जैसे आपने देखा कि हमारी दिल की धड़कन अभी भी बढ़ी हुई है, क्योंकि डिस्प्ले ओपन करना भाई ईजिली बात नहीं होता है। अगर आप भी ओपन कर रहे हो अपना डिस्प्ले तो बहुत ही ईजी और बहुत ही सावधानी रूप से काम करो, क्योंकि ये डिस्प्ले पतली सी दिखने में लगती है, लेकिन इतनी नाजुक होती है ये वाली डिस्प्ले, भाई आप सोच नहीं सकते हो। ऐसा एलईडी टीवी में कोई सबसे रिस्क वाली जो काम होती है ना, वो आपका बैक लाइट का होता है। अगर आप बैक लाइट हटा लिए ईजिली तो फिर आप आसानी से काम कर सकते हो। जैसे आपने देखा हमने बैक लाइट बहुत ही ईजिली हटा लिया हुआ है। भाई साहब एक दिल की धड़कन जो होती है ना, वो आपका सीधी दोगुनी हो जाती है। भाई साहब इतने रिस्क होता है ना आपका डिस्प्ले हटाने में, जितना आप सोच नहीं सकते हो। आप लोगों को जैसे इजीली लगता है डिस्प्ले मतलब एलईडी टीवी का काम करना, लेकिन भाई साहब इजीली नहीं होता है।
क्योंकि जब आप डिस्प्ले हटा लेते हो ना तो फिर आपके पास ऑप्शन ही ऑप्शन रहते हैं, आप कैसा भी मर्जी करे वैसा काम कर सकते हो, आपके ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं रहती है। तो मैंने तो डिस्प्ले हटा लिया हुआ है। चलिए भाई साहब, जैसे अभी आप हमारी सांसें फूल रही है भाई साहब, डिस्प्ले हटाते टाइम एक जो अलग घबराहट होती है ना, क्या ही बतावे। चलिए यहाँ तक तो हमने सॉल्व कर लिया हुआ है। अब तो जो भी काम है हमारा ईजिली हो गया है, बस इस लॉक को हटाते हुए चलना है और आपका जो भी डिस्प्ले की बैक लाइट जो होगी ना आपकी खुल के आ जाएगी। तो भाई साहब डिस्प्ले ने हमने ओपन कर लिया। डिस्प्ले ओपन करने के बाद ये फ्रेम भी आसानी से खुल गई। अब इसके बाद रिक्सली नहीं होता है। और उसके बाद ये रिफ्लेक्टर, और एक चीज़ ये ध्यान रखना, रिफ्लेक्टर हटाते टाइम ये भी ध्यान रखना कि आप रिफ्लेक्टर को हटाते टाइम याद रखना कि भाई आप कौन से रिफ्लेक्टर कैसे हटा रहे हो। ये आपका रिफ्लेक्टर देखो सबसे मोटी वाली है ना जो ऊपर है, और जो पतले वाले लेयर के साथ है वो आपका पतले वाला नीचे के साइड है। तो ये हमारी रिफ्लेक्टर, ऐसे देखो रिफ्लेक्टर को हटाने के बाद आपका बैक लाइट जो होता है ना नीचे होता है। और रिफ्लेक्टर हटाते टाइम एक चीज़ ध्यान रखना है कि कौन सा कैसा था वैसा ही आपको लगानी होगी। देखो बैक लाइट हमारी नीचे लगी हुई है और बैक लाइट का एक स्टिक ऐसे देखो, तो ये हमारी निकल करके भाग चुकी है अलग। और इसका जो बैक लाइट है ना, जैसे अभी देखो ऐसे टेढ़े टाइप लगाए गए हैं, ऐसे देख सकते हो आप। चलिए बैक लाइट को हम टेस्ट कर लेते हैं आपके सामने। देखो अभी हम रिफ्लेक्टर हटाते ही हमारी जो बैक लाइट की जो मतलब जो इसका पिक्सल है वो आपका अलग अलग भागने लग रही है। भाई साहब इसके देखो एक एक वायर से एक एक का मतलब कनेक्शन किया हुआ है। ये एलईडी टेस्टर ऑन हो चुकी है। वोल्टेज आउटपुट का बात करूँ तो 300 वोल्ट अभी दे रहा है, इससे आप आसानी से 300 वोल्ट तक मेज़र कर सकते हो। चलिए सर्वप्रथम ये स्थिति को देखते हुए ये लग रहा है कि भाई साहब ये तो बैक लाइट आपका सही नहीं ही होगा, फिर भी टेस्ट कर लेते हैं कि कितने वोल्ट की रीडिंग हमारी डिस्प्ले लेकर के आ रही है, एलईडी लेकर के आ रही है। तो ये हमारी एलईडी अभी देखो, अभी ये हमारा एलईडी इसमें बहुत सारा नहीं जल रहा है, तब आपका इसका 19 वोल्ट आ रहा है। ऐसे आप देख सकते हो 19 वोल्ट आ रहा है और ये हमारा तो जल ही नहीं रहा। तो ये हमारा तो जल ही नहीं रहा है, इसके कारण से इसकी रीडिंग नहीं है। चलिए एक एलईडी को टेस्ट कर लेते हैं कि एक एलईडी की पावर कितनी है। ये चीज़ से आप आसानी से अनुमान हम कर सकते हैं कि हमारी एक एलईडी की पावर कितनी आने वाली है। जैसे यहाँ नहीं आ रही है, हो सकता है यहाँ 1 वोल्ट। अब इसको हम रीडिंग लेंगे। देखिए एक एलईडी की पावर आपका 3 वोल्ट का है। 3 वोल्ट की एक एलईडी है। और उसके बाद एलईडीज़ का काउंट करो तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 एलईडीज़ की लगाई गई है जो कि टेढ़ी वाली है। और एक चीज़ ये ध्यान रखना, कितने लोग क्या करते हैं टेक्नीशियन कि आपका मतलब हम जो बैक लाइट का काम करते हैं उसमें गारंटी देते हैं। गारंटी इसलिए देते हैं ताकि हमने दोनों स्टिक को एक साथ चेंज करते हैं, इसलिए हम गारंटी दे देते हैं। कितना टेक्नीशियन ये करते हैं कि आपका एक स्टिक ख़राब होगा ना तो एक ही स्टिक चेंज कर देगा, एक स्टिक आपका पुराना वाला छोड़ देगा। तो उस सिचुएशन में क्या होती है कि आपकी ये स्टिक ख़राब है, ये आपके स्टिक चेंज कर देते हो तो हो सकता है कि 1 महीने के बाद गारंटी है कि ये वाली स्टिक आपकी ख़राब हो जानी है। तो अगर आप बैक लाइट चेंज करवा रहे हो तो दोनों स्टिक को एक साथ चेंज करो, ज़्यादा बेटर होगा। कितने में 3 स्टिक लगाए गए रहते हैं और कितने में 2 स्टिक लगाए रहते हैं। इसमें तो हालांकि हमको 2 स्टिक देखने को मिले। और ये सैमसंग की टेढ़ी वाली स्टिक है। सेम टू यू ऐसे ही हमको टेढ़ी वाली स्टिक लेना होगी, क्योंकि एक एलईडीज़ की जो वोल्टेज 3 वोल्ट की है और 9 एलईडीज़ लगाए गए हैं। 9 तरीके 27 वोल्ट की एक मतलब ये जो लाइट होती है ना, एक लाइट 27 वोल्ट की है, 27 से 28 वोल्ट के आसपास, यानी कि 30 वोल्ट ऑपरेटिंग सिस्टम इसका हो सकता है। तो 30 वोल्ट इसका 60 वोल्ट हो जाती है। सीरीज आपकी अंदर बोर्ड से कर दी जाती है। 60 वोल्ट से ऑपरेटिंग सिस्टम है। चलिए इसका बैक लाइट चेंज करते हैं। बैक लाइट की कॉस्ट कोई खास नहीं आने वाली है। बैक लाइट बहुत ही मतलब सस्ती आती है, थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का लोगे तो थोड़ा सा महंगा पड़ सकता है, लेकिन जो इसका चेंज करने का प्रोसेस होता है ना काफ़ी हार्डली होता है, जिसके कारण से इस तरह की प्रॉब्लम आती है। तो हमने स्टिक को हटा लिया है। ऐसे देखो स्टिक इसकी इतनी नाजुक हो गई थी, इतनी ख़राब हो गई थी कि इसकी जो पिक्सल होते हैं ना, ये वाली एलईडीज़ पिक्सल, ये सब आपका डिस्चार्ज हो गया। जैसे मैंने पीछे भी बताया था कि एक एलईडीज़ की पावर आपका 9 वोल्ट का है और इसमें 9 एलईडीज़ लगे हुए हैं। सॉरी, एक एलईडीज़ का पावर आपका 3 वोल्ट का है और इसमें 9 एलईडीज़ लगे हुए हैं। तो हमारे पास हमने ऑलरेडी इसके साइज़ का सेम टू यू ऐसे देखो स्टिक ले रखी है। और स्टिक लेते टाइम एक चीज़ ये ध्यान रखना चाहिए कि वोल्टेज और आपका ये जो एलईडी होता है इसका सेम टू यू मिलना चाहिए। जैसे अभी देखो तो हम यहाँ पे रखते हैं तो देखो हमारी एलईडीज़ सेम टू सेम मिल रही है, यानी कि हमको कहीं से भी कोई भी रिफ्लेक्टर काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देख सकते हो दोनों स्टिक सेम होते हैं। अब इसको क्या है, बस आप पुराने वाले को स्टिक को हटाओ। और एक चीज़ ये ध्यान रखना, स्टिक में आपको कुछ इसमें हुक लगाए रहते हैं, जबकि अदरवाइज़ एलईडी टीवी में आप लोग देखते होंगे तो उसमें एक नट डाल दी जाती है, लेकिन इस स्टिक में आप देखोगे तो कुछ प्लास्टिक का एक खांचे लगाए रहते हैं। तो चलिए अभी इस स्टिक को हम हटाते हैं और दोनों स्टिक को इसमें से निकालते हैं। एक स्टिक तो हमने निकाल रखी है और दूसरे स्टिक बताने के लिए आपको मैंने छोड़ा हुआ था। तो ऐसे ये जो गुटके आपको दिख रहे हैं, ये प्लास्टिक के गुटके, इसको बस ऐसे दबाओगे दोनों साइड से और अंदर के साइड से, ये देखो आपकी स्टिक ओपन हो जाएगी। उसके बाद में मैं आपको निकाल करके दिखाता हूँ कि आखिरकार ये हुक फंसा कैसा रहता है।
ऐसे देखो तो हमारी स्टिक अब ओपन हो चुकी है और इसमें ये फाइबर का हुक लगा रहता है, इस हुक को ज़रूर रखना चाहिए। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखनी चाहिए कि आप स्टिक जब खरीदते हो तो उस टाइम में आपका होल वगैरह सब कुछ सेम टू यू खरीदनी चाहिए, यानी कि कोई भी डिफरेंस आपको नहीं खरीदना चाहिए। तो ये फाइबर का हुक होता है, इसको रख लेनी चाहिए और पुराने वाले स्टिक को हम हटाते हैं। दूसरा चीज़ ये भी रखना चाहिए कि जब आप स्टिक खरीदते हो तो आपकी होल एकदम सेम एक्चुअल टू एक्चुअल होना चाहिए। जैसे अभी इसका मैच का बात करूँ तो अभी आप दोनों स्टिक को एक साथ रखोगे, ऐसे देखो तो दोनों का होल आपका सेम मिल रहा होगा, ताकि अदरवाइज़ टीवी में आप लोग देखते होंगे, जैसे देखो इसका भी सेम होल मिल रहा है, जैसे दोनों साइड, बीच में नहीं भी कसोगे तो चलेगा। बट अब चलिए हम लगाते हैं इसको। और अदरवाइज़ आप लोग एलईडी टीवी में ये देखते होंगे कि होल नहीं होने के कारण से टिप से भी चिपका दी जाती है, लेकिन वैसा बिल्कुल भी नहीं करना है। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि आपको स्टिक लगाने से पहले एक बार इसकी टेस्टिंग ज़रूर कर लेनी चाहिए। इसमें आपका प्लस माइनस का सिंबल बना रहता है, इसको ज़रूर मेजर करनी चाहिए। और वायर में आपका कौन सा प्लस है अपने खुद से देख लेना है। और हमारा तो अभी सेम टू सेम है, क्योंकि कोई भी हमने इसमें चेंजेस नहीं किए हुए। तो अभी आप देखना कि हमारी स्टिक जल रही है कि नहीं जल रही है। अगर जल रही है तो ही लगानी है, नहीं जल रही है तो नहीं लगानी है। जैसे अभी देखो, वेट करते हैं थोड़ा देर हम। देखो हमारी स्टिक जल गई है, यानी कि हमारी स्टिक अब सही है, प्रॉपर रूप से वर्क कर रही है। तीनों के तीनों हुक लग गए हैं सेम टू यू, उसी टाइप से इधर का भी होना चाहिए। देखिए स्टिक भी लग गई है, स्टिक का कनेक्शन भी हो गया। दूसरा चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि आपको अगर ये हुक नहीं मिलती है तो इसको ज़रूरी चिपका देनी चाहिए आपकी बॉडी के साथ, ताकि इस एलईडीज़ की जितनी भी हीट होती है ट्रांसफ़र होती रहती है नीचे, जिससे आपकी एलईडी जो है ना सुपर परफॉर्म के साथ बची रहती है। अब चलिए बारी आती है इसका रिफ्लेक्टर लगाने का। तो रिफ्लेक्टर ये रहे, बस रिफ्लेक्टर हमने रखे हैं और रिफ्लेक्टर हमारी ऐसे देखो बैठ गई है। रिफ्लेक्टर ऐड होने के बाद हमें इसमें रखना होगा ये वाली जो हमने फिल्म इसकी खोली हुई थी, सारे फिल्म को बैठानी है। और फिल्म बैठाने से पहले एक चीज़ ये ध्यान रखना है कि आपकी ये मोटी वाली जो है ना, ये आपका सबसे नीचे हो या सबसे ऊपर हो, आपको जिस साइड भी हो उस साइड आपको सर्वप्रथम इसको क्लियर करनी है। ये हमारी बैठ गई है और इसको पोंछ लेना होगा। अगर इसमें डस्ट वगैरह जम गए हैं आपके तो इसको ज़रूर ही हटा लेनी होगी, ताकि आपके डिस्प्ले के पीछे एक धब्बा सी आ जाएगी। चलिए डिस्प्ले के हमने फ्रेम लगा करके डिस्प्ले रख लिया। जैसे आप आसानी से कोर मैच करके डिस्प्ले रख सकते हो, और रखने के बाद मैंने फ्रेम लगा लिया, आउटर फ्रेम। और चलिए आप शुरू करते हैं इसका टेस्टिंग, देखते हैं कि क्या हमारी रिज़ल्ट आती है सामने। आप देखना, लाइट को हमने ऑफ़ कर लिया और देखो तो हमारी टीवी चालू हो गई है, एवी मोड आ गया है ऐसे देखो। और एवी के बाद अब जस्ट ये कुछ ना कुछ इंट्रोडक्शन लिखेगा, जो कि आप देख लेना। जैसे आप देख सकते हो टीवी हमारी पूर्णतः क्लियर के साथ हमारी रेडी हो गई है। लेकिन अभी देखिए स्टिक वगैरह सब कुछ हमने चेंज करके यहाँ तक तो फाइनल कर लिया है। बाकी कनेक्शन तो आप समझ रहे हो, जैसे जैसे अपना अब तो बहुत सारी इजी हो गई है। बाकी सारी इंस्ट्रूमेंट इसमें डाल करके इसको पैक कर ली जाती है। चलिए इसका आउटपुट देखते हैं हम लास्ट में इसको फिटिंग करके। जैसे मैंने बाकी तो कुछ कंपोनेंट नहीं है, ओनली वन स्पीकर वगैरह है जो कि आपको बैठानी है। स्पीकर बैठाने का कोई झंझट ही नहीं है, बस आपको रखते जानी है, आपका स्पीकर बैठते जाएगा। जैसे इसका बात करूँ तो जैसे देखो ये स्पीकर हमारी लग गई और ये भी लग गई, ऐसे देखो लग गया। ये हो गया आपका सेंसर वायर। तो सेंसर वायर को सेंसर वायर के साथ कनेक्ट करो और बस इसको यहाँ पे डालो। हो गई हमारी सेटिंग पूरी कंप्लीटेड। वायर को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, ताकि वायर इधर से उधर बिखरते हैं ना, थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। चलिए यहाँ तक हमने क्लियर किया। बारी आती है कैबिनेट रखने का। कैबिनेट में हमने रख लिया। चलिए पलट करके अब इसको थोड़ा सा ग्रीन स्क्रीन करते हैं, तब आपको अच्छे से समझ में आ पाएगा कि ये सही हुआ है या अभी संकोच वगैरह है। हालांकि संकोच तो कुछ भी नहीं है, हमारी टीवी पूर्ण रूप से क्लियर हो चुका है। अगर आपकी भी टीवी के साथ इस तरह की प्रॉब्लम होती है ना, तो आप आसानी से हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना। बस हम आपको पूरी जानकारी क्लियर व्यू और सहज हिंदी में आपको समझाने वाले हैं। चलिए लाइट आ गई है हमारी, ऑडियो भी आ जाएगा। देखिए हमारी कोई भी संकोच नहीं है। अब जो हमारा संकोच था वो सारी की सारी संकोच खत्म हो गई है, क्योंकि थोड़ा सा स्केच वगैरह लगने के कारण से आपकी डिस्प्ले की किसी भी कोने से टूट जाती है, लेकिन वैसा कुछ भी नहीं है। हमारी टीवी चकाचक चल रही है। तो अगर आपकी भी टीवी के साथ इस तरह की प्रॉब्लम होती है, आपके पास किसी भी कंपनी का एलईडी टीवी हो, कितना हो भी ब्रांड क्यों ना हो, जैसे मैंने आपको बताया, सारी जानकारी आपको उसी तरह से अपने टीवी के साथ फिल करनी है, आपकी भी टीवी बन करके तैयार हो जाएगी। ये छोटी सी नॉलेज आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि इस तरह की वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा कठिनाई और बहुत ज़्यादा रिस्क होती है। भाई साहब इरादा आपका है, सब्सक्राइब कर लेना, बिल्कुल ना भूलना। चलिए वीडियो को लाइक कर लेना। मिलते हैं नई जानकारी के साथ, आपका भाई प्रिंस।
जय श्री राम।